ये जो गहरे हरे रंग की पत्तियों, दूध की तरह सफेद फूलों वाला ये पौधा है, इसे पिनव्हील फ्लावर कहते हैं। इनकी जब डंडियों को तोड़ते हैं तो एक तरीके से इसमें दूध की तरह भी पदार्थ निकलता है सफेद, इसलिए इसे मिल्क फ्लावर भी कहते हैं। इसके और नाम है ईस्ट इंडिया रोजबे, क्रेप जैस्मिन भी इसे कहते हैं। कम देखरेख में, कम रख रखाव में ये पौधा अगर आप एक बार लगा लेते हैं, सालों साल चलने वाले हैं। हेज की तरह गोल बढ़ेगा और फूल बहुत प्यारा लगता है। इसको आप रोड के डिवाइडर के बीच में लगाइए, सड़क किनारे लगाइए, अपने गार्डन में लगाइए। एक दो पौधा तो इसका आपके गार्डन में होना ही चाहिए।